दोस्तों, आज मेरी माँ बीमार है और मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन मुझे कोई पैसे उधार नहीं देता। क्यों? मैं बहुत ज़्यादा गरीब हूँ और मुझे कोई काम आता भी नहीं है। लेकिन दोस्तों, मुझे पेंटिंग बनाना अच्छा लगता है। एक आदमी ने मुझे एक पेंटिंग के 100 दिया है। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। क्या है? कैसा लगा मेरा पेंटिंग?